Hello dear friends, welcome back to our YouTube channel Learn with Wafa. We have been discussing about economic section, and as you know, we have completed various topics from this section, like the basic concepts and principles of economics, and we have discussed about various market forms and pricing under various market forms, price determination under various forms of markets. Similarly, we have discussed about demand, its concepts, demand curve, demand schedule, and various determinants of demand. So today, my dear friends, I am going to tell you about the law of demand, which is very famous in economics. Economics mein jo ek bahut hi famous law hai, jiska naam hai law of demand. Aaj hum us law ke bare mein discuss karne ja rahe hain. To meri guzarish hai, I would like to request all my friends to be patient and to be very keen aur achhi tarike se sune pura ye lecture sune, taki ye bahut hi important law jo hai economics ka, ye aap logon ki samajh mein aaye. To chaliye friends, hum start karte hain law of demand. Friends, abhi tak humne 8 lectures aapke samne deliver kiye hain aur ye law of demand jo hai, ye hamara 9th lecture hai, 9th lecture. जैसा कि हमने पहले भी बोला है कि वी विल ट्राई टू कंप्लीट दिस इकोनॉमिक सेक्शन इन अ टोटल ऑफ 20 लेक्चर्स. इट मे बी 21, 22, बट अराउंड दिस फिगर वी वुड लाइक टू कंप्लीट दिस इकोनॉमिक सेक्शन. सो बी विद अस, स्टे विद अस एंड वॉच ऑल द लेक्चर्स वन बाय वन राइट फ्रॉम द फर्स्ट लेक्चर, एंड इंशाल्लाह आई एश्योर यू and I hope that you will get good marks in economics section in your examination of panchayat accounts assistant. And these lectures are not only meant for panchayat accounts assistant, these lectures are meant for all other upcoming competitive exams. As you know that recently a notification has been issued that various posters will be advertised, various posters will be referred to Jammu and Kashmir Service Selection Board. So my dear friends, these lectures are not only meant for panchayat accounts assistant, these are meant for all the upcoming competitive examinations. So you must be very patient regarding your studies, you must be very keen regarding your studies, and prepare notes out of these lectures, out of these videos, and revise these lectures, revise the videos, revise your notes, so that you will pass your examination with flying colors. So dear friends, today we are going to discuss about law of demand. To hum law of demand ke bare mein baat karne ja rahe hain. So the law of demand states that other things, other factors remaining constant. Dekhiye, humne isse pehle bhi bola hai, jab humne determinants of demand padha, demand function jab humne padha, humne wahan pe bhi bola अदर फैक्टर्स रिमेनिंग कॉन्स्टेंट. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि जब बाकी फैक्टर्स जो होते हैं, जो डिमांड पर इफेक्ट करते हैं, लाइक प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स इन विच वी स्टडीड अबाउट कंप्लीमेंट्री एंड सबस्टिट्यूट गुड्स, और इनकम ऑफ द कंज्यूमर, इसी तरह से हमने पढ़ा नंबर ऑफ बायर्स, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन, टेस्ट एंड प्रेफरेंसेज, दीज वेर द वेरियस फैक्टर्स विच एफेक्ट द डिमांड ऑफ ए कंज्यूमर. वेन we study about the law of demand, we assume that all other factors remain constant. इसका मतलब यह है कि जब हम law of demand पढ़ते हैं, तो हम ये suppose करते हैं, हम ये assume करते हैं कि जो बाकी factors हैं, जो बाकी determinants of demand है, जो demand को affect करते हैं, वो constant रहते हैं, यानी उनमें कोई भी change नहीं होती. अब जब ये other factors constant रहते हैं price के बगैर, तो फिर क्या होता है? There is an inverse relationship between quantity demanded and price of the commodity. तो फिर एक establish होती है एक relationship between quantity demanded and price of the commodity. यानी quantity demanded जो होती है, जो demand होती है एक consumer की या various consumers की, और price जो होता है उन commodities का, इनके बीच में एक negative relationship establish होती है. बाकी फैक्टर्स को कांस्टेंट रख के, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, कंप्लीमेंट्री एंड सबस्टिट्यूट गुड्स, उनका प्राइस जब सेम रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, फ्यूचर एक्सपेक्टेशंस में कोई चेंज नहीं आएगी,
टेस्टेज एंड प्रेफरेंसेज में कोई चेंज नहीं आएगी, इनकम ऑफ द कंज्यूमर में कोई चेंज नहीं आएगी। तो ये चीज़ें जब कॉन्स्टेंट रहेंगी उस टाइम प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड में एक यूनिक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश होती है, जो एक नेगेटिव और इनवर्स रिलेशनशिप होती है, और उस रिलेशनशिप को हम कहते हैं लॉ ऑफ डिमांड। और इस रिलेशनशिप में क्या होता है, क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीजेज विद डिक्रीज इन प्राइस। इस रिलेशनशिप में ये होता है कि क्वांटिटी डिमांडेड जो होती है वो इंक्रीज होती है विद डिक्रीज इन प्राइस। जब प्राइस डिक्रीज होता है, जब प्राइस कम होता है कमोडिटी का, तो डिमांड जो होती है वो इंक्रीज होती है, वो राइज होती है। और जब प्राइस इंक्रीज होता है तो क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो डिक्रीज होती है। तो ये है एक इनवर्स रिलेशनशिप, एक नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड डिमांड ऑफ अ कमोडिटी। और दिस नेगेटिव रिलेशन जो है, दिस नेगेटिव रिलेशनशिप और इनवर्स रिलेशनशिप, दिस इज नोन एज लॉ ऑफ डिमांड। एंड द टर्म अदर फैक्टर्स रिमेनिंग कॉन्स्टेंट, जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस की है ये बात कि ये अदर फैक्टर्स रिमेनिंग कॉन्स्टेंट, इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है? इस स्टेटमेंट का मतलब है ये कि बाकी फैक्टर्स जो हैं, बाकी डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड जो हमने पढ़े प्राइस के बगैर, वो कॉन्स्टेंट रहते हैं, उनमें कोई चेंज नहीं आती प्राइस के बगैर। अदर देन प्राइस, यानी अदर देन प्राइस बाकी चीज़ें कॉन्स्टेंट रहती है, क्योंकि प्राइस को यहाँ पे ज़रूरी चेंज करना है। जब हम प्राइस को चेंज करें तभी तो हम देख सकते हैं कि डिमांड में कैसी चेंज आई। जब हम प्राइस को इंक्रीज़ करेंगे तो डिमांड डिक्रीज़ होगी, जब हम प्राइस को डिक्रीज़ करेंगे तो डिमांड इंक्रीज़ होगी। तो प्राइस को चेंज करना यहाँ पे लाजमी है, यहाँ पे ज़रूरी है, और बाकी फैक्टर्स को कॉन्स्टेंट रखना भी ज़रूरी है। अब इस लॉ को हम एक टेबल और डायग्राम के ज़रिए से, डिमांड शेड्यूल और डिमांड कर्व के ज़रिए से थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं ये डिमांड शेड्यूल क्या होता है। डिमांड शेड्यूल, जैसा कि हमने पहले भी बोला कि ये एक टेबुलर रिप्रेजेंटेशन होती है, एक टेबल की शक्ल में हम रिप्रेजेंट करते हैं कि प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड में कौन सी रिलेशनशिप है। ठीक है, यहाँ पे हमने डिमांड शेड्यूल दिया है। फॉर एग्जाम्पल, एक कंज्यूमर जाता है मार्केट में और वहाँ पर वो कोई कमोडिटी लाता है, यानी फॉर एग्जाम्पल कमोडिटी एक्स लाता है ये मार्केट से, और उस कमोडिटी का प्राइस जो है 10 रुपीज़ है। जब 10 रुपीज़ प्राइस होता है तो ये कंज्यूमर क्या करता है, ये 100 यूनिट्स ऑफ दिस कमोडिटी बाय करता है। व्हेन द प्राइस ऑफ द कमोडिटी इज 10 रुपीज़, द कंज्यूमर बाइज 100 यूनिट्स ऑफ द कमोडिटी। एंड व्हेन द प्राइस ऑफ द कमोडिटी एक्स फॉल्स फ्रॉम ₹10 to ₹9, एट दैट टाइम द डिमांड ऑफ द कंज्यूमर इंक्रीजेस फ्रॉम 100 यूनिट्स to 150 यूनिट्स। सिमिलरली, व्हेन द प्राइस ऑफ द कमोडिटी फर्दर फॉल्स फ्रॉम ₹9 to ₹8, देन द क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ द कंज्यूमर वंस अगेन राइजेस फ्रॉम 150 to 200 यूनिट्स। तो एक ट्रेंड हम यहाँ पे देख रहे हैं, एक सीक्वेंस हम यहाँ पे देख रहे हैं। जैसे जैसे हम यहाँ पे देखते हैं कि प्राइस डिक्रीज होता जा रहा है, यहाँ से प्राइस डिक्रीज होता जा रहा है, तो क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो इंक्रीज होती जा रही है। ठीक है, जब हमने देखा कि प्राइस डिक्रीज हुआ 10 से 9, 9 से 8, तो यहाँ पे क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीज हुई 100 से 150 यूनिट्स और 150 से 200 यूनिट्स। सो दिस इज द नेगेटिव रिलेशनशिप वी वर टॉकिंग अबाउट। जो हमने लॉ ऑफ डिमांड में हमने बोला कि नेगेटिव रिलेशनशिप होती है प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में, तो ये है वो नेगेटिव रिलेशनशिप। देखिए, हम अब खुद अगर हम बाजार जाएंगे तो हमारे साथ भी यही होता है। ये लॉ जो है, जैसा कि हमने पहले भी बोला है कि ये लॉ नॉर्मल गुड्स के रिलेटेड होल्ड गुड करता है। ठीक है, ये लॉ जो है, लॉ ऑफ डिमांड, इट होल्ड्स गुड इन रिलेशन टू नॉर्मल गुड्स, नॉट इन रिलेशन टू इन्फीरियर गुड्स। इन रिलेशन टू इन्फीरियर गुड्स दिस लॉ ऑफ डिमांड फेल्स, ये फेल हो जाती है उस टाइम। ठीक है, तो ये लॉ ऑफ डिमांड जो है ये नॉर्मल गुड्स के रिलेशन में सही है, यानी यूनिवर्सल है, एक होल्ड गुड करती है इन रिलेशन टू नॉर्मल गुड्स। सो इस डिमांड शेड्यूल से हमें पता क्या चला, द डिमांड द शेड्यूल शोज दैट क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीजेस फ्रॉम 100 to 150 यूनिट्स व्हेन ओन प्राइस ऑफ द कमोडिटी रिड्यूसेस फ्रॉम 10 to 9 यूनिट्स। ठीक है,
तो इसी तरह से जब हमने जब प्राइस डिक्रीज हुआ 9 to 8, क्वांटिटी डिमांडेड 150 से 200 इंक्रीज हो गई। अब अगर इसी शेड्यूल को, इसी डिमांड शेड्यूल को हम एक डिमांड कर्व की शक्ल देंगे तो हमारे सामने ये डिमांड कर्व आएगी। देखिए अब फॉर एग्जांपल एक्स एक्सिस से हमें ये वाई एक्सिस से हम प्राइस दिखाते हैं और एक्स एक्सिस से हम क्वांटिटी दिखाते हैं, ठीक है। देखिए जब हमने प्राइस रिड्यूस किया पी से पी वन, यहां से जो क्वांटिटी थी वो क्यू से क्यू वन इंक्रीज हुई, ठीक है, इतना ये इतना इंक्रीज हुई। अब प्राइस हमने पी से पी वन तक डिक्रीज किया, ठीक है, तो डिमांड जो यहां से है क्यू से क्यू वन तक इंक्रीज हुई। अब अगर हम नीचे और जाएंगे, यहां फॉर एग्जांपल हम पी टू तक जाएंगे, ठीक है, यहां से पी टू तक जाएंगे यहां से, ठीक है, तो यहां हम फिर आगे जाते हैं, इतना इतनी डिमांड इंक्रीज होती है ये वाला पोर्शन, ठीक है। जब हमने इतना प्राइस डिक्रीज किया तो ये वाला पोर्शन जो है डिमांड का वो इंक्रीज हो गया। सो वी आर सीइंग दैट व्हेन वी डिक्रीज द प्राइस ऑफ अ कमोडिटी, व्हेन द प्राइस ऑफ द कमोडिटी फॉल्स द क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीजेस। व्हेन द प्राइस ऑफ द कमोडिटी फॉल्स फ्रॉम पी टू पी वन द क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीजेस फ्रॉम ओ क्यू टू ओ क्यू वन क्यू टू क्यू वन। सिमिलरली व्हेन प्राइस further falls from P1 to P2, then quantity demanded increases further from Q to Q2, Q to Q2. Okay, so this curve also depicts the law of demand. ये जो demand curve हमने यहाँ पे दिखाई है, इस demand curve से भी हमें ये पता चलता है कि ये जब price decrease होता है तो quantity demanded increase होती है, और जब price increase होता है तो quantity demanded वापस आ जाती है, डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। यहां पे आप एक नोट देख सकते हैं, डी स्लोप्स डाउनवर्ड्स। हमने पहले भी बोला है कि ये डिमांड कर्व जो है ये डाउनवर्ड स्लोप होता है इसका, ऐसे, ठीक है, डाउनवर्ड स्लोप होता है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। सो डी स्लोप्स डाउनवर्ड्स, इट शोज इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड। तो यहां पर जब ये डाउनवर्ड स्लोप होता है, ये क्या शो करता है, ये करता है शो एक इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड, एंड दिस इज यूनिवर्सली ट्रू इन केस ऑफ नॉर्मल गुड्स। ये हमने पहले भी बोला कि ये जो लॉ ऑफ डिमांड है, ये इनवर्स रिलेशनशिप जो है प्राइस और क्वांटिटी डिमांड के बीच में, ये खाली नॉर्मल गुड्स के लिए होल्ड गुड करता है, और इसीलिए इसको लॉ ऑफ डिमांड कहा जाता है। फ्रेंड्स, देयर आर सम अजम्पशंस ऑफ द लॉ। सम assumptions mean that we suppose that some factors, some determinants of the demand, they remain the same, they do not change. So law of demand holds good, ye tab sach hoti hai ye law of demand, jab baki determinants jo hai demand ke, baki factors jo hai demand ko change karne ke, wo same rehte hain, unme koi change nahi aati, jab when they remain the same. So we say that income of the consumer, his tastes and preferences, price of related goods like complementary and substitute goods, future expectations, etc., they are assumed to be the same and they do not change. So ye jo baaki factors hain demand ke, like income of the consumer, tastes and preferences uske, price of other related goods jo hain complementary and substitute goods jo humne discuss kiye hain pehle, future expectations, all these things are assumed to be same, they are supposed to be same and they do not change. तो फ्रेंड्स, इसके बाद कुछ एक्सेप्शंस भी हैं लॉ ऑफ डिमांड के। एक्सेप्शंस का मतलब यह है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहां पे लॉ ऑफ डिमांड फेल हो जाती है, जहां पे लॉ ऑफ डिमांड अप्लाई नहीं होती, ठीक है। तो नॉर्मली हमने पढ़ा कि नॉर्मल गुड्स के रिलेटेड नॉर्मली ये बात होती है कि प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड जो है, प्राइस और डिमांड जो है, इनके बीच में एक इन्वर्स रिलेशनशिप होता है, एक नेगेटिव रिलेशनशिप होता है, यानी जब प्राइस इंक्रीज होता है तो डिमांड डिक्रीज होती है, प्राइस डिक्रीज होता है तो डिमांड इंक्रीज होती है, ये होता है नॉर्मल गुड्स के रिलेशन में। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जहां पे ये लॉ ऑफ डिमांड फेल हो जाता है, तो ये चीज़ें हम जानने की कोशिश करेंगे यहां एक्सेप्शंस में। दीज आर द एक्सेप्शंस ऑफ लॉ ऑफ डिमांड। जब ये लॉ ऑफ डिमांड फेल होती है तो उस टाइम क्या होता है, उस टाइम जो कमोडिटी है उसकी डिमांड जो है, डिमांड ऑफ द कमोडिटी, इट राइजेज विद द राइज इन इट्स प्राइस। ये जब प्राइस राइज होता है
तो ये भी राइज, ये इसकी क्वांटिटी डिमांडेड भी राइज होती है, और जब इसका प्राइस फॉल होता है तो क्वांटिटी डिमांडेड भी फॉल होती है। अदरवाइज होना ये चाहिए था कि जब प्राइस इंक्रीज होगा तो क्वांटिटी डिमांडेड डिक्रीज होनी चाहिए थी, और प्राइस डिक्रीज होगा तो क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीज होनी चाहिए थी व्हेन देयर वाज अ नेगेटिव रिलेशनशिप। बट इन केस ऑफ सम गुड्स व्हाट हैपन्स इज दैट व्हेन द प्राइस ऑफ द कमोडिटी राइजेज देन क्वांटिटी डिमांडेड ऑल्सो राइजेज, when price of the commodity falls the quantity demanded also falls, so there is a direct relationship, there is not inverse or negative relationship, this relationship is very direct, ye ek direct relationship hai, yani directly jab rise hota hai price to demand bhi rise hoti hai, jab fall hota hai price to demand bhi fall hoti hai, this is a direct relationship, aur ye hum ye exceptions mein hum padhenge ki kahan kahan pe direct relationship hoti hai price aur quantity demanded mein। to sabse pehli जो चीज़ है वो है आर्टिकल्स ऑफ डिस्टिंक्शन। कुछ गुड्स ऐसे हैं जिनको कंसिडर किया जाता है आर्टिकल्स ऑफ सोशल डिस्टिंक्शन, यानि ये वो चीज़ें होती हैं जो हमारे समाज में जिनको एक डिस्टिंक्शन हासिल होती है, जिनको एक डिफरेंट वैल्यू जिनका होता है, ठीक है, इनको कहा जाता है आर्टिकल्स ऑफ सोशल डिस्टिंक्शन। और इन गुड्स के रिलेशन में क्या होता है कि जब इनका प्राइस इंक्रीज होता है, जब इनका प्राइस राइज होता है, हाई प्राइस होता है, तो लोग जो हैं वो इन चीज़ों को ज़्यादा डिमांड करते हैं, ठीक है। ये होते हैं आर्टिकल्स ऑफ सोशल डिस्टिंक्शन, इनको एक डिस्टिंक्शन हासिल होती है हमारी सोसाइटी में, और जब इनका प्राइस राइज होता है, जितना इनका प्राइस राइज होता है उतनी इनकी क्वान्टिटी, ये डिमांड जो है वो इंक्रीज होती है, ठीक है। दीज आर्टिकल्स आर डिमांडेड ओनली बिकॉज देयर प्राइस आर वेरी हाई, ठीक। तो ये डिमांड क्यों किए जाते हैं, क्योंकि इनकी इनका प्राइस जो है वो हाई है, ठीक है। हम भी कभी जब बाज़ार जाते हैं तो हम देखते हैं किसी चीज़ का प्राइस कम है और किसी इसी के रिलेटेड दूसरा गुड जो है वो इसका प्राइस हाई है, तो हम प्रेफर करते हैं कि जो हायर प्राइस वाला है हम वही लाएं, क्योंकि हमें लगता है कि इसमें कोई खासियत तो होगी, कोई फीचर्स तो होंगे, एक्स्ट्रा फीचर्स, तो इसलिए उसका प्राइस हाई होगा, तो हम प्रेफर करते हैं कि वही चीज़ हम लाएंगे। इसी तरह से कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं हमारी सोसाइटी में जिनको एक डिस्टिंक्शन हासिल होती है, उनके रिलेशन में क्या होता है, जब उनका प्राइस राइज होता है तो हम उनकी डिमांड ज़्यादा करते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये गुड्स जो हैं इनकी वजह से लॉ ऑफ डिमांड जो है वो फेल होती है, ठीक है। दीज गुड्स डिफाई द लॉ ऑफ डिमांड, यानी इन चीज़ों की वजह से ये लॉ ऑफ डिमांड जो है वो फेल होती है। लाइक प्रेशियस डायमंड्स, ठीक है, एंड विंटेज कार्स, दीज आर द टू वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स, ठीक है। तो ये प्रेशियस डायमंड्स एंड विंटेज कार्स, दीज आर सम एग्जाम्पल्स, जब इनका प्राइस हाई होता है तो इनके रिलेशन में डिमांड जो है वो भी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। अब दूसरी एक्सेप्शन क्या है, दूसरी एक्सेप्शन है गिफन गुड्स। गिफन गुड्स क्या होते हैं, दे आर हाईली इन्फीरियर गुड्स, यानी ऐसे गुड्स जो हाईली इन्फीरियर होते हैं, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा इन्फीरियर होते हैं। इन्फीरियर का मतलब है कि जब हमारी इनकम इंक्रीज होती है तो हम इनको ज़्यादा प्रेफर नहीं करते, शोइंग ए वेरी हाई नेगेटिव इनकम इफेक्ट। हमने इससे पहले भी डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड में पढ़ा था इनकम इफेक्ट के बारे में, जब इनकम इंक्रीज होती है तो इन गुड्स की जो है डिमांड वो डिक्रीज होती है, ठीक है, क्योंकि इनका नेगेटिव इनकम इफेक्ट होता है, यानी इनकम से इन पर नेगेटिव असर पड़ता है। जब हमारी इनकम इंक्रीज होती है तो इनकी डिमांड डिक्रीज होती है, ठीक है, उन्हीं को कहा जाता है गिफन गुड्स, ठीक। दे आर वेरी हाईली इन्फीरियर गुड्स, ये बहुत ही ज़्यादा इन्फीरियर गुड्स होते हैं, सुपीरियर नहीं होते, ठीक है, ये बहुत ही इन्फीरियर गुड्स होते हैं, इसलिए जब हमारी इनकम इंक्रीज होती है तो इन पर नेगेटिव असर पड़ता है, इनकी डिमांड डिक्रीज होती है, ठीक है। एज ए रिजल्ट क्या होता है, वेन द प्राइस ऑफ दीज गुड्स फॉल्स देयर डिमांड ऑल्सो फॉल्स, जब इन गुड्स का प्राइस फॉल होता है, जब इनका प्राइस फॉल होता है तो इनकी डिमांड भी फॉल होती है। क्यों, हम सोचते हैं कि ये इन्फीरियर गुड्स जो है यार इनका प्राइस भी फर्दर फॉल होगा तो ये इससे भी ज़्यादा इन्फीरियर होंगे, इसलिए हम ज़्यादा इन चीज़ों को डिमांड नहीं करते। तो इस चीज़ को क्या कहा जाता है, गिफन पैराडॉक्स, ठीक है, गिफन पैराडॉक्स। किसको कहा जाता है गिफन पैराडॉक्स, व्हेन द प्राइस ऑफ गुड्स फॉल्स देयर डिमांड ऑल्सो फॉल्स, ठीक है, व्हेन द प्राइस ऑफ गिफन गुड्स फॉल्स देयर डिमांड ऑल्सो फॉल्स, व्हेन द प्राइस ऑफ गिफन गुड्स इंक्रीजेज देयर डिमांड ऑल्सो इंक्रीजेज, सो दिस इज नोन एज गिफन पैराडॉक्स, ठीक है। कभी कभी क्या होता है कि बायर्स जो हैं वो एक कमोडिटी की क्वालिटी जो है उसको करते हैं जज बाय इट्स प्राइस, ठीक है।
कभी जब हम बाज़ार जाते हैं तो हम देखते हैं कि किसी क्वालिटी किसी कमोडिटी का प्राइस हाई है, तो हम सोचते हैं कि इसका इसकी क्वालिटी जो है वो भी हाई ही होगी, ठीक है। बट इट इज़ एन इरेशनल जजमेंट। इकोनॉमिक्स में ऐसी जजमेंट करना, इकोनॉमिक्स में ये बोलना कि जब हम बाज़ार जाएंगे, मार्केट जाएंगे, तो हम वहाँ पे देखेंगे हाई प्राइसड ये कमोडिटी, हम बोलेंगे कि ये हाई क्वालिटी का होगा, सो दिस इज़ एन इरेशनल जजमेंट। इसकी वजह से क्या होता है, क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ दीज प्रोडक्ट्स राइजेज इवन व्हेन देयर प्राइसेस आर एक्सट्रीमली हाई। जब इन प्रोडक्ट्स की ये जो इनका प्राइस जो होता है, जब वो बहुत ज़्यादा भी होता है, तो हम फिर भी इन कमोडिटीज़ को बाय करते हैं, ठीक है। ये एक इरेशनल जजमेंट होती है। तो तीन जगहों पर हमने देखा कि ये लॉ ऑफ डिमांड जो है वो फेल होती है, ठीक है। एक्सेप्शंस ऑफ लॉ ऑफ डिमांड मीन्स दोज फील्ड्स वेयर द लॉ ऑफ डिमांड फेल्स। सो देयर आर थ्री इंपॉर्टेंट एक्सेप्शंस ऑफ द लॉ ऑफ डिमांड, आर्टिकल्स ऑफ डिस्टिंक्शन, गिवन गुड्स एंड इरेशनल जजमेंट, ठीक है। ये तीन जगहें वो हैं जहां पर हमारा लॉ ऑफ डिमांड फेल हो जाता है, ठीक है। तो ये दोस्तों ये था हमारा आज का लेक्चर जो डिमांड के बारे, ये लॉ ऑफ डिमांड के बारे में था, और ये लॉ जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ है हमारे इकोनॉमिक्स सेक्शन में, ठीक है। तो इसलिए इसको पूरी तरह से समझना, इसको रिवाइज करने की भी अगर ज़रूरत पड़े तो रिवाइज भी करना, ठीक है। और लास्ट में हमारी ये रिक्वेस्ट रहेगी कि अभी तक जिन फ्रेंड्स ने, जो हमारे फ्रेंड्स नए आए हैं इस चैनल पे, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आगे जो हमारे वीडियोज़ आएंगे उनकी नोटिफिकेशंस मिलेंगी आपको, ठीक है। आगे जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होंगे उनके रिलेटेड हम वीडियोज़ बनाएंगे, आप लोगों के सामने रखेंगे, तो उनकी नोटिफिकेशंस भी आपको मिलती रहें। और हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे साथ कनेक्टेड रहिए, ताकि जो भी सिलेबस हमारा होगा किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का, वो हम कंप्लीट करें एक साथ मिलके, हम इस पूरे मिशन को सक्सेसफुल बनाने की कोशिश करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये लेक्चर जो है ये इसी के साथ हम कंक्लूड करते हैं। इंशाल्लाह विल कम अप विद अनदर लेक्चर टुमारो। टिल देन खुदा हाफिज़।